हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ रजनी और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हॉट कॉफ़ी कैसे बनाते हैं। हॉट कॉफ़ी बनाना बहुत ही इजी है। इसे आप घर में बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल से बना सकते हैं और ये पीने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही इजी भी है बनाने में। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए हमें चाहिए 1 टीस्पून कॉफ़ी, 2 टीस्पून शुगर और 1 कप दूध। पहले हम दूध को गर्म करने के लिए रख देंगे। इसके लिए मैं गैस का फ्लेम ऑन कर रही हूँ और इसे मीडियम आंच पे गर्म करने के लिए रख दिया है। अब 1 कप लेंगे, उसमें हम कॉफ़ी और शुगर को मिक्स करेंगे। अब 1 चम्मच से 3 से 4 चम्मच दूध डालेंगे। अब इस मिक्सचर को हम तब तक हिलाएंगे जब तक शुगर पूरी तरह से मेल्ट नहीं हो जाती। देखिए ये धीरे धीरे मेल्ट हो रही है। हमें इसे पूरी तरह से मेल्ट करनी है। अगर ये शुगर और कॉफ़ी दोनों मेल्ट हो जाएंगे, बाद में इसका कलर ब्राउन होने लगेगा। हमें तब तक हिलाना है इसे। अब हमारी कॉफ़ी का मिक्सचर तैयार है। अब इसमें हम गर्म दूध डाल देंगे। अब हम इसे अच्छे से हिलाएंगे। तो आपने देखा कि ये बनाना कितना इजी है। अब हम इसे गार्निश के लिए थोड़ा कॉफी पाउडर डालेंगे। तो ये तैयार है हमारी हॉट कॉफी। आप इसे जरूर बनाएं और इसका टेस्ट करें। अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और इस वीडियो के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें। और मेरे और वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू।